अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, रमज़ान मुबारक आप सबको। आज की रेसिपी है रमज़ान स्पेशल चिकन कचौरी, जिसकी फिलिंग होगी क्रीमी मलाई चिकन की और बाहर से होगी क्रिस्पी, यानी अंदर से क्रीमी और बाहर से क्रिस्पी, बिल्कुल बेकरी स्टाइल में। कचौरियों की फिलिंग को तैयार करने के लिए तो सबसे पहले मैं चिकन को बॉईल कर लूँगी। चिकन को बॉईल करने के लिए मैंने 250 ग्राम चिकन लिया है और इसके अंदर मैंने इतना पानी डाला है कि चिकन डिप हो जाए। थोड़ा सा लहसुन डाला है, थोड़े से काली मिर्चों के दाने और थोड़ा सा ही नमक शामिल किया है। बस इतनी सी ही चीज़ें यूज़ होंगी चिकन को बॉईल करने के लिए। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स करके तो इनके बॉयल होने का इंतज़ार करना है। जब ये सब चीज़ें अच्छी तरह से बॉयल हो जाएं तो ऊपर जो थोड़ा सा झाग आया था उसको मैंने उतार दिया है और अब हल्का सा कवर लगाकर 10 से 12 मिनट के लिए मीडियम आंच पर चिकन को गलने के लिए रख देना है। चिकन के बॉयल होने तक मैं अपनी बाकी की तैयारी कर लूँगी। सबसे पहले तो कचौरियों के आटा को गूंदना है और आटा गूंदने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है मैदा। मैं आज 1.5 कप मैदा के साथ कचौरियाँ बनाऊँगी। 1.5 कप आटा मैंने एक बाउल में डाल लिया है और साथ ही मैंने शामिल कर दिया है हाफ़ टी स्पून सॉल्ट। इन दोनों को अच्छी तरह से मिक्स कर लिया और दरमियान में मैंने जगह बना ली। जगह बनाकर मैंने 1/4 कप घी का शामिल कर दिया। घी की जगह पे ऑयल को भी इस्तेमाल किया जा सकता है, लेकिन घी इस्तेमाल करने से कचौरियों की डो ज़्यादा खस्ता बनती है। घी और आटे को पानी के बगैर पहले अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है, इस तरह से कि आटे का कोई भी हिस्सा जो है वो घी के बगैर ना रहे। अगर आप आटे के अंदर डायरेक्ट पानी शामिल कर देंगी तो आपकी कचौरियाँ कभी भी ठीक नहीं बनेंगी। आटा और घी आपस में अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं और अब आप ये मुट्ठी बनाकर देख लें। अगर तो आटा इस तरह से जुड़ रहा है तो इसका मतलब है कि हमारा आटा बिल्कुल अब तैयार है। अब हम इसको पानी डालकर गूंद सकते हैं। और अगर इस तरह मुट्ठी बनाने से आटा आपस में नहीं जुड़ता तो थोड़ा सा घी और शामिल कर लीजिएगा। और अब मैं थोड़ा थोड़ा पानी डालकर जो है आटा को गूंद रही हूँ। जिस तरह आम आटा आप गूंदती हैं उसी तरह इसको भी थोड़ा थोड़ा पानी डालकर गूंद लेना है। 1.5 कप आटा को गूंदने के लिए तकरीबन आधा कप पानी जो है वो मैंने यूज़ किया है। आटा अच्छी तरह से तैयार हो गया है। अब इसको रेस्ट के लिए साइड पे रख देंगे और अब चलते हैं अपने चिकन की तरफ। चिकन को 10 मिनट जो हैं वो हो गए हैं और चिकन बिल्कुल अच्छी तरह से गल गया है। फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है और इसकी बोटियों को मैंने निकाल लिया है। जो स्टॉक बाकी बच गई है चिकन की, वो आज की रेसिपी में तो यूज़ नहीं होगी, लेकिन आप इसको ज़ाया मत कीजिएगा, किसी और डिश में हम इसको यूज़ कर सकते हैं। चिकन को मैंने ठंडा होने के लिए रख दिया है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो मैं इसको श्रेड कर लूँगी। उसी पैन को धोने के बाद मैंने इसमें 2 टेबल स्पून ऑयल डाला है और इसमें मैंने शामिल किया है 1 टेबल स्पून के बराबर चॉप किया हुआ लहसुन और 1 टेबल स्पून के बराबर ही चॉप की हुई हरी मिर्चें। इन दोनों को ऑयल के अंदर हल्का सा फ्राई करने के बाद मैं इसमें चिकन शामिल कर दूँगी। लहसुन और हरी मिर्चें फ्राई हो गई हैं और अब मैं इसमें अपनी श्रेड की हुई चिकन शामिल कर रही हूँ। ये चिकन मैंने खुद श्रेड नहीं की, इस वजह से सही प्रॉपरली बारीक श्रेड नहीं हुई, बल्कि थोड़ी मोटी मोटी श्रेड हुई है। श्रेड की हुई चिकन को भी लहसुन और हरी मिर्चों के साथ 1 मिनट तक ऑयल में फ्राई कर लेने के बाद अब मैं शामिल कर रही हूँ क्रीम। ये बाज़ार की क्रीम है और क्रीम मैंने शामिल की है तकरीबन 4 टेबल स्पून के बराबर। और इसके साथ ही मैं शामिल कर दूंगी 3 टेबल स्पून के बराबर दूध। इन दोनों चीज़ों को डालने के लिए मैंने फ्लेम बहुत ही हल्की कर दी थी और इनको चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। दूध और क्रीम को भी चिकन के साथ अच्छी तरह से थिक होने तक कुक कर लेना है। और अब मैं शामिल करूँगी हाफ़ टी स्पून सॉल्ट और इसके साथ ही मैं शामिल कर लूँगी हाफ़ टी स्पून ही चाट मसाला और हाफ़ टी स्पून ही काली मिर्चों का पाउडर। इन तीनों चीज़ों को भी चिकन के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है। और अभी हमारे 2 इंग्रेडिएंट्स और भी बाकी हैं और वो हैं जी चीज़। ये मैंने चीज़ श्रेड कर ली थी। ये 4 टेबल स्पून श्रेड की हुई चीज़ है जिसको मैं चिकन के मटेरियल के साथ मिक्स कर रही हूँ। और अब मैं एंड पे शामिल करूँगी हरा धनिया।
बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी मैंने चिकन में शामिल कर दिया है और फ्लेम मैंने नीचे से ऑफ़ कर दी है। इन सब चीज़ों को अच्छी तरह से मिक्स कर लेना है और ठंडा होने के लिए रख देना है। जब ये ठंडा हो जाएगा तो फिर इससे हम कचौरियों की फिलिंग करेंगे। कचौरियों की डो के आटे का रेस्ट भी कंप्लीट हो गया है और अब मैं इसको दोबारा से हल्का हल्का गूंद रही हूँ ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। 1.5 कप आटा को मैं 8 हिस्सों में तकसीम कर रही हूँ, यानी 1.5 कप आटा से 8 कचौरियाँ बनेंगी। कचौरियों का साइज़ आप अपनी पसंद से बड़ा या छोटा रख सकते हैं। अगर आपको बड़ी बड़ी कचौरियाँ पसंद हैं तो पेड़े बड़े बड़े बना लें, और अगर आपको छोटी कचौरियाँ पसंद हैं तो पेड़ों का साइज़ जो है वो छोटा कर लें, लेकिन कोशिश करें कि पेड़ों का साइज़ जो है वो सेम हो। थोड़े से आटे को लेकर अब मैं हाथ से गोल गोल कर रही हूँ और हाथ से ही इसको थोड़ा थोड़ा फैला लेना है। खुश्क आटा लगाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है और ना ही बेलना यूज़ करने की ज़रूरत है, बस हाथ से ही इसको फैला लेना है। साइडों से इसको अच्छी तरह से पतला करना है और दरमियान में अगर मोटा भी हो तो चल जाएगा। हाथ से इसको फैलाते फैलाते अच्छी तरह से मैंने इसको गोल शेप भी दे दी है और अब अपनी अच्छी तरह से ठंडी हुई फिलिंग इसके अंदर रख देना है। फिलिंग में अगर कुछ पीसेस बड़े लग रहे हों तो उनको हाथ से तोड़कर छोटा किया जा सकता है। अगर आप बिगिनर हैं तो कोशिश करें कि फिलिंग जो है वो थोड़ी ही रखें, क्योंकि अगर फिलिंग ज़्यादा होगी तो कचौरी आपसे ठीक तरह से बंद नहीं होगी और इसको हैंडल करना भी आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। वैसे आप फिलिंग अपनी पसंद से कम या ज़्यादा भी इस्तेमाल कर सकती हैं। फिलिंग को रखने के बाद चारों साइडों से कचौरी को आपस में जोड़ देना है किनारों को, और अच्छी तरह से बंद करके हाथ से चिपटा कर लेना है। इसको चिपटा करने के लिए कुछ लोग रोलिंग पिन भी यूज़ करते हैं, लेकिन मैं नहीं कर रही हूँ क्योंकि ऐसा करने से आपकी डो फट सकती है और फिलिंग भी बाहर आ सकती है। और इसी तरह से मैंने अपनी 8 कचौरियाँ जो है वो तैयार कर रख ली हैं और अब मैं इनको फ्राई करूँगी। इनको फ्राई करने के लिए ऑयल जो है वो मैंने फ्लेम पे रख दिया था, लेकिन ऑयल को बहुत ज़्यादा गर्म बिल्कुल भी नहीं करना है, बल्कि आप देख सकती हैं कि ऑयल जो है वो तकरीबन ठंडा ही लग रहा है। कचौरियों को ना ही तो बहुत ज़्यादा गर्म ऑयल में डालते हैं और ना ही बहुत तेज़ आंच पर फ्राई करते हैं, बल्कि इनको हल्के गर्म ऑयल में डालना होता है और बहुत ही स्लो फ्लेम पर फ्राई करना होता है। और इसी तरह बहुत ही हल्की फ्लेम पर मैंने अपनी सारी कचौरियों को फ्राई कर लिया था और इनके ऊपर बहुत ही प्यारा सा जब गोल्डन कलर आ गया तो मैंने इनको निकाल लिया है। आप भी इस रेसिपी को फॉलो ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि ये बहुत ही क्रीमी और मलाई चिकन की फिलिंग वाली कचौरियाँ तैयार होती हैं। और डो भी अगर आप बिल्कुल इसी तरीके को फॉलो करते हुए बनाएंगी तो बहुत ही खस्ता और क्रिस्पी बनकर तैयार होगी। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपनी दुआओं में भी ज़रूर शामिल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।